गाइस, कभी आप लोगों ने इंजन फ्लेवर वाला मैगी खाए हो? आपके आंसर ना हो तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहना। दरअसल मिस्टर इंडियन हैकर ने कुछ अलग तरीके से मैगी के टेस्ट लेने के लिए गाड़ी के इंजन में ही मैगी को पकाने की कोशिश किया है। पहले उन्होंने मैगी को एक बर्तन में डाल के फॉइल से ढक दिया, फिर उस बर्तन को गाड़ी के इंजन में रख देता है। उसके बाद काफी देर तक गाड़ी को चलाने के बाद जब मैगी को निकाला गया तो देखा गया। सब्सक्राइब कर दो यार, जल्दी करो यार, किस बात की देरी है? मैगी पूरा पक चुका था और नॉर्मल मैगी की तरह ही टेस्ट था।